ये वतन का श्रोताओं, वागर्थ कार्यक्रम में आज हम आपको सुनवाएंगे डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन का कविता पाठ। आधुनिक हिंदी काव्य धारा में डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन का नाम बड़े आदर और श्रद्धा के साथ लिया जाता रहा है। सुमन जी की कविता में प्रगतिवादी चेतना, राष्ट्रीय भावना, अपने अतीत का गौरव और युवा पीढ़ी के भविष्य की अमोघ आशा है। वे करुणा और सौंदर्य के अनुपम चितेरे और इंसानी चेतना के भावुक कवि हैं। डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन का जन्म उन्नाव, उत्तर प्रदेश में हुआ और वे ताज़िंदगी महाकाल, कालिदास और माधव माटी के तप पुत्र बने रहे। डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन आधुनिक हिंदी काव्य साम्राज्य के श्रेष्ठ काव्य पुरुष हैं। जटाकटाह संभ्रमं भ्रमण्यलिम्प निर्झरी विलोल वीच वल्लरी विराजमान मूर्धनि धगत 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 ज्वलल्ललाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रतिः प्रतिक्षणं मम जटाटवी गलत जल प्रवाह पावितस्थले गले विलंब लंबितां भुजंग तुंग मालिकां ढमट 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 ढमन्य नादवड्डमर्वयं चकार चंड तांडवं तनो न शिवा शिवम। तुम पी रहे गरल की देख नीलकंठ मुग्ध हैं, सुधा लजा गई अमर पतित असुर विक्षुब्ध हैं। मगर अभी तो पग प्रथम कहाँ समाप्त साधना, मगर अभी तो पग प्रथम कहाँ समाप्त साधना कि है नरत्वताओं पर लगा हुआ है ग्राम गृह नगर सभी तो दांव पर। तो तुम्हें अगर है यान कुछ मनुष्यता के नाम की तो ध्यान ये बना रहे वमन न हो, वमन न हो। जहर पीना सब कुछ नहीं है, जहर को पचा लेना बड़ी चीज है। तुम पी रहे गरल की देख नीलकंठ मुग्ध हैं, सुधा लजा गई अमर पतित असुर विक्षुब्ध हैं। मगर ये अभी तो पग प्रथम कहाँ समाप्त साधना कि है नरत्वताओं पर लगा हुआ है ग्राम गृह नगर सभी तो दांव पर। तो तुम्हें अगर है आन कुछ मनुष्यता के नाम की तो ध्यान ये बना रहे वमन न हो, वमन न हो। तुम तप रहे हो जिस तरह न तप सका निदाघ भी। तुम्हारी तपस्या में त्याग में कोई कमी नहीं है, पर तुम तपे भी जले भी और फिर भी जलन बाकी रह गई, तो लानत तुम्हारी जलने पे है। तुम तप रहे हो जिस तरह न तप सका निदाघ भी, तुम्हारी आग देख मंद पड़ गई दवाग भी। मगर अभी तो पग प्रथम कहाँ समाप्त साधना, लपट लपट से भेंट लो हरे कुशोला चिन्ह चिन्ह अंक में समेट लो। क्योंकि बने अगर विभूति तो जो आ रही हैं पीढ़ियां भविष्य में उन्हें कभी तपन न हो, तपन न हो। हा प्रसाद, क्या कहा कि यही असमय यह कैसा दुख भार। क्या कहा कि कविता बाला के मुख पर सुस्मित आह्लाद नहीं। आज कविता बाला, कविता लड़की जो है वो उदास उसका मुंह कैसे हो गया, मुस्कान भी नहीं, आह्लाद नहीं। क्या कहा कि कविता बाला के मुख पर सुस्मित आह्लाद नहीं। क्या कहा कि माँ के मंदिर में मिल सकता आज प्रसाद नहीं। क्या माँ की जीर्ण शीर्ण कंथा का लाल खो गया हुआ अक्षार, असमय यह कैसा दुख भार। 1 साल पहले प्रेमचंद जी मर गए थे। कब इस संकम और फिर आंसू लिखे प्रसाद ने। हम कहा इससे बढ़कर आंसू क्या होगा कि आंसू का लिखने वाले याद नहीं रहा। कब इस संक्रमण काल में तुम सहसा हमसे मुख मोड़ गए, तुम चले गए पर हाय हमें दुर्दिन के आंसू छोड़ गए। दुख दैन्य ताप संताप युक्त अब तो जीवन बन गया भार, असमय यह कैसा दुख भार। और बड़ा वैसा था कि हमारा कभी कहीं जा नहीं सकता है, घर घर काशी में गूंज रहा जय जयत जयत जय जय शंकर। इस तरह का था, घर घर में उसकी पुकार, असमय यह कैसा दुख भार, असमय यह कैसा दुख भार। देखो मालिन मुझे न तू, हम तुम बहुत पुराने साथी जगती के मधुबन में। समझिए ना, हम तुम बहुत पुराने साथी हैं, जन्म से साथी हैं। कौन? नारी और फूल। नारी में माधुर्य, फूल में मधु यानी शहद, है ना। हम तुम बहुत पुराने साथी जगती के मधुबन में,
दोनों तन मन से कोमल हैं, फूल रहे गृह बन में। समझे ना, गृह में नारी, बन में फूल। तो आओ अपना अपना काम करें, तुम अपना काम अपना काम करें। हम तुम बहुत पुराने साथी जगती के मधुबन में, दोनों तन मन से कोमल हैं, फूल रहे गृह बन में। तो हम उपवन का, तुम जन मन का, मधु कण कण कर जोड़ो, देखो मालिन मुझे न तोड़ो। हम तुम दोनों में यौवन है, दोनों में आकर्षण, दोनों कल मुरझा जाएंगे, कर क्षण भर मधुवर्षण। तो आओ क्षण भर हंस खिल मिल लें, कल की कल पर छोड़ो, देखो मालिन मुझे न तोड़ो। जब जग मुझे तोड़ने आता, मैं मुस्का कर रो देता हूं। जब जग मुझे तोड़ने आता, मैं मुस्का कर रो देता हूं। जब तुम मुझ पर हाथ उठाती, तो मैं सब सुध बुध खो देता हूं। अरे हृदय तुम्हारा सा ही मेरा, इसको यूं न मरोड़ो, देखो मालिन मुझे न तोड़ो। बात क्या है, बाहर आज बड़ी धूमधाम है, घर भर गया है परिजनों पुरजनों से। फिर बैंड बज रहा है द्वारे, शहनाई का परिचित स्वर बींधता सा जाता है शून्य अंतराल को। शहनाई का परिचित स्वर बींधता सा जाता है शून्य अंतराल को। क्या जब ले जाते हैं क्या नारी को, क्या नाम से वो है तो सती प्रथा, वो तो उसका वही श्रृंगार करते हैं जो शादी में करते हैं, चूड़ी, लाख की, सिंदूर उंदूर, वही साड़ी पहनाते हैं। तो उस समय खुशी होती है जब गहने पहनती, जब शादी के टाइम पे। और मरने के बाद जब सती है तो उसमें लोग पहनाते जाते, रोते जाते हैं। वो देखो गंगा के तट पर धड़क रही मरघट की ज्वाला, एक एक चिंगारी में ही कितने काल अशेष भरे हैं, कितनों के अरमान अधूरे यहाँ राख का वेश धरे हैं। तो नित्य प्रति नई नई आहुतियां धधक रही मरघट की ज्वाला। फूंक चुके कितने अपने ही हाथों से जीवन सुख अपना, और बहा चुकी हैं दुखियां आंखें, कितनी गंगा कितनी जमुना, पर न बुझी है, बुझ न सके ये धधक रही मरघट की ज्वाला। बांस हाथ में लिए कोंचता कौन खोपन, ये सब हर होते आते हैं। क्या जीवन जिसने आंसू ही देखे हैं, मुस्कान न देखी। ये जो वहां रहता है डोम, बांस हाथ में लिए कोंचता कौन खोपड़ी, ये मानव की क्या मसान का देव यही है, भीषण आकृत सी दानव की। क्या इसने कभी न सोचा कि धड़क रही मरघट की ज्वाला, एक दिन इसका भी नंबर आएगा। मगर क्या जीवन इसका है, ऐसी जो नौकरी इसकी, ऐसा ठेका है यहाँ कि सबको यहाँ रोती देखता, किसी को हंसते देखते नहीं, उसके भाग्य में ही लिखा। क्या जीवन जिसने आंसू ही देखे हैं, मुस्कान न देखी। चिर विछोह का साक्षी है जो मधुर मिलन की आन न देखी, इसके भीतर बाहर दोनों धधक रही मरघट की ज्वाला। फिर गंगा को लिया हमने, गंगा किनारे ज्वाला, कितने नगर बहा दिए, इसको नहीं बहा पाई जरा सी आग को। सृष्टि बहा देती यदि शंभुजताओं का मिलता न सहारा, सृष्टि बहा देती यदि शंभुजताओं का मिलता न सहारा। सुर नर जिसे देख सेहरे थे, यहाँ वही गंगा की धारा, किंतु वक्ष पर आज उसी की धधक रही मरघट की ज्वाला। कितनी ही बुझ गए दावानल बड़वानल सूखे सागर में, और शंकर के तीसरे नेत्र की ज्वाला शांत हुई क्षण भर में। बस सृष्टि प्रलय पर्यंत एक सम धधक रही मरघट की ज्वाला। हिमगिर के उर का दाह दूर करना है, मुझको सरसरिता नद निर्झर भरना है। मैं बैठूं कब तक केवल कलम संभाले, मुझको इस युग का नमक अदा करना है। मेरी श्वासों में मलय पवन लहराए, धमनी धमनी में गंगा जमुना धाये। जिन उपकरणों से मेरी देह बनी है, उनका अणु अणु धरती की लाज बचाए। पथ भूल न जाना पथिक कहीं, जीवन के कुसुमित उपवन में गुंजित मधुमय कण कण होगा। जीवन के कुसुमित उपवन में गुंजित मधुमय कण कण होगा। शैशव के कुछ सपने होंगे, मधुमाता सा यौवन होगा। तो यौवन की उच्छृंखलता में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। पथ में कांटे तो होंगे ही,
पथ में कांटे तो होंगे ही, दुर्वादल सरिता सर होंगे। सुंदर गिरि बन बापी होंगी, सुंदर सुंदर निर्जर होंगे। तो सुंदरता की मृग तृष्णा में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। मधुबेला की मादकता से कितने ही मन उन्मन होंगे। मधुबेला की मादकता से कितने ही मन उन्मन होंगे। और पलकों के अंचल में लिपटे अलसाए से लोचन होंगे। तो नैनों की सुघड़ सरलता में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। साखी बाला के अधरों में कितने ही मधुर अधर होंगे। और प्रत्येक हृदय की कंपन पर रुणझुन नूपुर होंगे। तो पग पहल की झनकारों में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। यौवन के अल्हड़ वेगों में बनता मिटता छिन छिन होगा। यौवन के अल्हड़ वेगों में बनता मिटता छिन छिन होगा। माधुर्य सरसता देख देख भूखा प्यासा तन मन होगा। तो क्षण भर की क्षुधा पिपासा में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। जब विरही के आंगन में घिर सावन घन कड़क रहे होंगे। और जब मिलन प्रतीक्षा में बैठे दृढ़ युगभुज फड़क रहे होंगे। तब प्रथम मिलन उत्कंठा में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। जब मृदुल हथेली गुम्फन कर भुजवल्लरियां बन जाएंगी। जब मृदुल हथेली गुम्फन कर भुजवल्लरियां बन जाएंगी। और जब नवकलिका सी अधर पखुरियां भी संपुट कर जाएंगी। तब मधु की मदिर सरसता में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। जब कठिन कर्म पग डंडी पर राही का मन उन्मुख होगा। जब कठिन कर्म पग डंडी पर राही का मन उन्मुख होगा। और जब सब सपने मिट जाएंगे कर्तव्य मार्ग सन्मुख होगा। तब अपनी प्रथम विफलता में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। अपने भी विमुख पर आए बन आंखों के सन्मुख आएंगे। पग पग पर घोर निराशा के काले बादल छा जाएंगे। तब अपने एकाकीपन में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। जब चिरसंचित आकांक्षाएं पल भर में ही ढह जाएंगी। जब कहने सुनने को केवल स्मृतियां बाकी रह जाएंगी। तो विचलित हो उन आघातों से पथ भूल न जाना पथिक कहीं। हाहाकारों से आविष्टित तेरा मेरा जीवन होगा। हाहाकारों से आविष्टित तेरा मेरा जीवन होगा। होंगे विलीन ये मादक स्वर, मानवता का क्रंदन होगा। तो विस्मित हो उन चीत्कारों से पथ भूल न जाना पथिक कहीं। रणभेरी सुन कह विदा विदा। रणभेरी सुन कह विदा विदा। जब सैनिक पुलक रहे होंगे। और हाथों में कुमकुम थाल लिए कुछ जलकण ढुलक रहे होंगे। तो कर्तव्य प्रणय की उलझन में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। वेदी पर बैठा महाकाल जब नरबलि चढ़ा रहा होगा। वेदी पर बैठा महाकाल जब नरबलि चढ़ा रहा होगा। और बलिदानी अपने ही कर से निज मस्तक बढ़ा रहा होगा। तब उस बलिदान प्रतिष्ठा में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। अंतिम है, कुछ मस्तक कम पड़ते होंगे। कुछ मस्तक कम पड़ते होंगे जब महाकाल की माला में मां मांग रही होगी आहुति। जब स्वतंत्रता की ज्वाला में तो पल भर भी पड़ असमंजस में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। आज की सांझ सलोनी बड़ी मन भावनीरी। ताल तलैया भरे चहुं ओर, झकोर हिलोर में डोले हिया। दूब की चादर फैली दिगंत लो, मोर को शोर मरोरे जिया। आ रही काजर आंजे निशा, आ रही काजर आंजे निशा। पुतली में घिरी घटा सावनी री। आज की सांझ सलोनी बड़ी मन भावनीरी। आम की डार पे झूलो पड़ो, आम की डार पे झूलो पड़ो। चढ़ी पैंग उतार में हुक उठे,
आली लपेट न मोरे आंचल में, मोरे जानी अजानी सी कूक उठे। आम की डार पे झूलो पड़ो, चढ़ी पैंग उतार में हुक उठे। आली लपेट न आंचल में, मोरे जानी अजानी सी कूक उठे। डोर की ऐठन मातो करे मन, डोर की ऐठन मातो करे मन, मानरी मान मनावनी री। आज की सांझ सलोनी बड़ी मन भावनी री। आजू अटारी पे छाई घटा, आजू अटारी पे छाई घटा, सही सांझ लगी अन टूटी झरी। आज की रात तो राम ही मालिक, आज की रात तो राम ही मालिक। लोनी लता पर गाज गिरी, छान की बान टपाटप छू रही, छान की बान टपाटप छू रही। बीजू की कौंध डरावनी री, आज की सांझ सलोनी बड़ी मन भावनी री। भीज गई देहरी पे खड़ी, बौछार की मार न जाए सही। पीपर पात की घात लगी, कछु बात उठे पे न जाए कही। साजुरी साजू सिंगार को दीपक, साजुरी साजू सिंगार को दीपक। आजू पिया की है आवनी री, आज की सांझ सलोनी बड़ी मन भावनी री। वातायन से हिमालय दर्शन। असल में मैं यहाँ मालवा से नेपाल गया था। यहाँ तो मैदान ही मैदान चारों ओर, वहाँ चारों ओर पहाड़ ही पहाड़, और हिमालय को इतने पास से देखने का मौका मुझे कभी नहीं मिला था। सवेरे उठते ही बर्फ़ से ढकी हुई चोटियाँ, सफ़ेद यहाँ से वहाँ तक, कहीं बीच में जरा भी कोई काली काली रेखा नहीं, स्पॉटलेस ब्यूटी जिसे कहते हैं। मैं देख के मुग्ध रह जाया, अवाक रह जाया करता था। सवेरे के पहला काम ये करता था, वातायन खिड़की खोल के पहले वहाँ से दिखती हैं दो चोटियाँ, गणेश हिमाल और अन्नपूर्णा, उनको देखा करता था। तब फिर किसी की शक्ल देखता था, उसके पहले मैं बाहर निकलता ही नहीं था। वही है वातायन से हिमालय दर्शन। बड़ा सौभाग्य है मेरा कि प्रातः नित्य खिड़की से तुम्हारा रूप पीता हूँ। बड़ा सौभाग्य है मेरा कि प्रातः नित्य खिड़की से तुम्हारा रूप पीता हूँ। अलौकिक लोक के उन्मान का क्षण एक जीता हूँ। तुम्हारे श्वेत निर्मल शुभ्र कर्पूरी कपोलों पर फिसलती आँख की पुतली, तुम्हारे शुभ्र निर्मल श्वेत कर्पूरी कपोलों पर फिसलती आँख की पुतली। किसी की स्निग्ध सुध की राशसम तुम जम गए कैसे। क्षितिज के छोर की उमड़ी हंसी कब से समेटी है। कालिदास के नगरी से गया था, उन्होंने जो सफ़ेदी देखी हिमालय को, कहा है तो शंकर हंस पड़े हैं, त्र्यंबकस्य अट्टहासा, वो सफ़ेदी छिटक गई है चारों तरफ। वही क्षितिज की छोर की उमड़ी कब से समेटी है। अलौकिक कौन सा अपरूप है जिसको छिपाने को बनाया मुग्ध अवगुंठन, कि जिसके पार हरित और सत्य रह रह झिलमिलाता है। सहस्रों पारदर्शी स्तरों के पार तपसो अध्यायत कौंध जाता है। युगों से योगियों के सार्थवाहों के समुन्नत पग, हजारों ऋषि मुनि यहाँ तपस्या करने आए हैं। तो युगों से योगियों के सार्थवाहों के समुन्नत पग भटकते फिर रहे अहरह उसी उपलब्धि के पीछे जिसे तुमने संजोया शुभ्र शिवता के तुषारों से। गगन की शून्य अभिलाषा टिकी जिसके कंगोरों पर। निपट आश्चर्य बैठी पार्श्व में रथ पार्वती कुछ भी नहीं कहती। निपट आश्चर्य बैठी पार्श्व में रथ पार्वती कुछ भी नहीं कहती, कि केवल देखती रहती। युगों से सहज पुंजीभूत साधक की अचल मुद्रा, पर प्रतीक्षा की तितीक्षा में उमस कर फूट पड़ती हैं। कहीं गंगा कहीं जमुना, तरंगित कामनाओं की सहेली सी अलकनंदा। हमारे पूर्वजों को क्या मिला तुमसे नहीं मालूम, हमारे पूर्वजों को क्या मिला तुमसे नहीं मालूम। न उतनी साधना मुझ में, न उतना आत्मचिंतन ही, मगर मैं नवस्फटिक की स्निग्ध सिहरन में चमकते ऊर्ध्व कलशों को निहारा नृत्य करता हूँ। यही आशा लिए मन में कि शायद तुम कभी बोलो, हमारी अर्चना तोलो।
अंगारे और धुआं। गुना और शिवपुरी के बीच में मैं पहाड़ से गुजर रहा था। चारों ओर पलाश फूटे हुए देख कैसा लगे जैसे अंगारे दहक रहे हों चारों तरफ। और पहले ज़माने में इसी से, इसको टेसू भी कहते हैं, इसी के रंग से होली खेला करते थे। बल्कि ग्वालियर की तरफ टेसू गाते भी हैं, मजाक भी कहते हैं टेसू ऐसा मुँह लिए बैठे हो। तो सब समेट कर लिखा मैंने अंगारे और धुआं। इतने पलाश क्यों फूट पड़े हैं एक साथ, इतने पलाश क्यों फूट पड़े हैं एक साथ, इनके समेटने को इतने आंचल भी तो चाहिए। और ऐसे कतार लौ की दिन रात जलेगी जो, किस किस की पुतली से क्या क्या कहिए। क्या आग लग गई है पानी में, क्या आग लग गई है पानी में, डालों पर प्यासी मीनों की भीड़ लग गई है। कबीरदास। क्या आग लग गई है पानी में, डालों पर प्यासी मीनों की भीड़ लग गई है। नाहक इतनी अबीर धरती ने उलझी है कि फागुन के सुर को मीड़ लग गई है। अवकाश कभी था इनकी कलियां चुन चुन कर होली की चोली रसमय करने का। अवकाश कभी था इनकी कलियां चुन चुन कर होली की चोली रसमय करने का। सारे पहाड़ की जलन घोल अनजानी डगरों में बगरी पिचकारी भरने का। अब ऐसी दौड़ा धूपी में खिलना बेमतलब है, अब ऐसी दौड़ा धूपी में खिलना बेमतलब है। इस तरह खुले वीरानों में मिलना बेमतलब है। अब चाहूँ भी तो क्या रुक कर रस में भिन सकता हूँ, अब चाहूँ भी तो क्या रुक कर रस में भिन सकता हूँ। चलती गाड़ी से बिखरे अंगारे गिन सकता हूँ। अब तो काफ़ी हाउस में रस की वर्षा होती है, प्याले के प्रतिबिंबों में पुलक अमरशा होती है। टेबल टेबल पर टेसू के दल पर दल खिलते हैं और दिन भर के खोए क्षण क्षण भर डालों पर मिलते हैं। अंतिम है, पत्ते अब भी झड़ते पर कलियां धुआं हो गई हैं, पत्ते अब भी झड़ते पर कलियां धुआं हो गई हैं। अंगारों की ग्रंथियां हवा में हवा हो गई हैं। युग पुरुष। इस युग में हम लोग धन्य हैं, गांधी युग में पैदा हुए। गांधी जी को चलते फिरते बोलते देख ऐसा लगा कि सच में राम कृष्ण ज़रूर हुए होंगे, महावीर ज़रूर हुए होंगे, बुद्ध ज़रूर हुए होंगे, उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं। कितनी सदियों के पुण्य फले तब तुम आए, कितनी सदियों के पुण्य फले तब तुम आए। धरती के जागे भाग मुक्त के घन छाए। सौभाग्य हमारा हाड़ मास का तन धरते, सौभाग्य हमारा हाड़ मास का तन धरते। अपने सा ही तुमको देखा चलते फिरते, तो विश्वास हो गया राम कृष्ण की गाथा पर, विश्वास हो गया राम कृष्ण की गाथा पर। अमिताभ और ईसा मसीह की भाषा पर। तुमको बिन देखे कथा कहानी सी लगती, तुमको बिन देखे कथा कहानी सी लगती। ऋषियों मुनियों की बात बिरानी सी लगती। धड़कन विराट की सांसों के स्वर में झलकी, धड़कन विराट की सांसों के स्वर में झलकी। और गीता कुरान बाइबल सब तुम में लिखी दिखी। तुम शुद्ध सत्य उद्घोष असुर आराती पर, तुम शुद्ध सत्य उद्घोष असुर आराती पर। प्रज्वलित शिखा से अंधकार की छाती पर विचरे विवल मानवता को पावन करने, करुणा के गंगा जल से मंगल घट भरने। अनगिनत निरीहों की आशा मूकों की भाषा बन आए, मानवता की खोई आस्था लौटा लाए। हम बड़े पुजारी घंटा घड़ी बजाते हैं, आरती उतारा करते कीर्तन गाते हैं। अक्षत रोली फल फूल पत्र दुर्वा नवीन, मधुधूप दीप नैवेद्य चढ़ाने में प्रवीण। सदियों से शोषक सत्ता का सत्कार किया और देवता द्वार पर आया तो धिक्कार दिया। हम बड़े पुजारी घंटा घड़ी बजाते हैं, आरती उतारा करते कीर्तन गाते हैं। अक्षत रोली फल फूल पत्र दूर्वा नवीन, मधुधूप दीप नैवेद्य चढ़ाने में प्रवीण। सदियों से शोषक सत्ता का सत्कार किया और देवता द्वार पर आया तो धिक्कार दिया। कहने को तो हम आत्मशक्ति के विश्वासी,
आस्तिकता के निष्ठा सजीव, निष्काम कर्म के अभ्यासी, पर चलती फिरती क्षमा दया जब घर आई, पर चलती फिरती क्षमा दया जब घर आई, निर्भय निष्ठा विगलित करुणा तामसी शक्ति से टकराई, तो बौखला उठा तब धर्म धुरीणों का समाज, हम भूल गए सब ज्ञान ध्यान पूजा नमाज। साधना सिद्धिमय पुरुष चरण के मंत्र पढ़े मीठे मीठे, साधना सिद्धिमय पुरुष चरण के मंत्र पढ़े मीठे मीठे, और मानव संस्कृत के स्वर्ण कमल पर रक्त बिंदु हमने छींटे। तो अंतिम है, प्रार्थना हमारी प्रायश्चित्तों से पूरित, प्रार्थना हमारी प्रायश्चित्तों से पूरित है क्षमा मूर्ति, क्या हम जैसे अकृतज्ञों को अपनाओगे? ओ मानवता के सिंधु मथन के सुधा कलश, अब कितनी सदियों बाद धरा पर आओगे। महाप्राण के महाप्रयाण पर निराला जी के, तुम जीवित थे तो सुनने को जी करता था, तुम जीवित थे तो सुनने को जी करता था, तुम चले गए तो गुनने को जी करता है, तुम सिमटे थे तो सहमी सहमी सांसें थीं, तुम बिखर गए तो चुनने को जी करता है। तुम जीवित थे तो सुनने को जी करता था, तुम चले गए तो गुनने को जी करता है, तुम सिमटे थे तो सहमी सहमी सांसें थीं, और तुम बिखर गए तो चुनने को जी करता है। ये दुनिया आनी जानी होती है बाबा, जो जलता है वो बुझता है, जो फरता है वो झरता है। बस एक प्रश्न घुन सा घुसता जाता मन में, भीतर ही भीतर शूल समूल उभरता है कि युग की सर्वोत्तम सुषमा श्री से मंडित कवि पथ पर पागल बेगानों सा क्यों मरता है। ये वही आँख जिससे दशकंधी दर्प लजाया करते थे, ये वही आँख जिससे दशकंधी दर्प लजाया करते थे, ये वही हड्डियां हैं जिनसे हम वज्र बनाया करते थे। कल की धमकी को विनय पत्र का ही उत्तर, जब कल ने धमकी दी तो तुलसीदास ने विनय पत्रिका लिखी, जब उनको हारनिया हुई तो रामकृष्ण की पूजा लिखी। कल की धमकी को विनय पत्र का ही उत्तर, आसुरी अनय को राम शक्ति का ही अर्चन, जिन पागल प्राणों से सत्ता करती थरथर, मिट्टी में सुबुक सुबुक कर उठता सर्जन। ये युग के अभिशापों की कैसी जड़ता है, ये युग के अभिशापों की कैसी जड़ता है, कबीरा को मरने मगहर जाना पड़ता है। ये युग के अभिशापों की कैसी जड़ता है, कबीरा को मरने मगहर जाना पड़ता है। महलों की मीरा दर दर मारी फिरती हो, बाबरे नैन में विष के अस्त संजोती है। हारनिया और बाहुक बनते संगी साथी, क्या राम भक्त की यही परीक्षा होती है। जो खान पान के ही हिसाब में व्याकुल हैं, उनकी रोकड़ में कर्ज बहुत सा बाकी है। दुनिया चमकीले श्रृंग निहारा करती है, जो गला ढला उसकी धरती ही साक्षी है। अपने मुंह अपनी बातें करना बुरा नहीं, पुष्पिता गिरा को ऐसे मौके मिलते हैं। जो कुछ कहने लायक हैं वे तो मौन खड़े, बातुल बकझक की डालों पर फूल खिलते हैं। मेरी तो सिट्टी पिट्टी कुछ ऐसी गुम है, पश्चातापों के भरत राह दिखलाएंगे। जो कुछ पाया उसको समेट सकना मुश्किल, जो कुछ खोया युग कल्प हिसाब लगाएंगे। सुनते हैं जब कबीरा दादू नानक की ज्योत जमाते थीं, सुनते हैं जब कबीरा दादू नानक की ज्योत जमाते थीं, तब भी दुनिया ऐसी ही थी जितने मुँह उतनी बातें थीं। ऐसे अल्हड़ अलबेलों की झोली में कौन हाथ डाले, जो शीश उतार धरे धरती पर मर्मांतक पीड़ा पाले। ये नई सदा है संतों की, ये नई सदा है संतों की, दीवानों की अनमोल अदा, कि जन्मे बसंत पंचमी और प्यार पतझड़ को करते रहे सदा। तुम चले गए तो क्या हाँकूं मैं पास रहा या दूर रहा, इस कंगाली बेहाली में बैठा बस यही बिसूर रहा, कि सुमन भर न लिए सके बसंत गया, हर्ष हरण हृदय नहीं निर्दय क्या। अपने मन से तुम अपने सुख दुख की गाथा अपने तक ही रखो सीमित।
दो बूंद तुम्हारे देख कहीं औरों का हृदय न भर आए, दो बूंद तुम्हारे देख कहीं औरों का हृदय न भर आए। तुम जलो जलन ही जीवन है, पर आँच न औरों को आए। यूं नहीं बहाया जाता है ये बूंद बूंद का धन संचित, तुम अपने सुख दुख की गाथा अपने तक ही रखो सीमित। उन्मादी सागर व्यथित हृदय ले औरों का भी ध्यान रहे, उन्मादी सागर व्यथित हृदय ले औरों का भी ध्यान रहे। शशमुख में आकर्षण है, पर नभ का भी कुछ सम्मान रहे। छू जाएं न लहरों की छोरें, बुझ जाएं न ये दीपक अगणित, तुम अपने सुख दुख की गाथा अपने तक ही रखो सीमित। अंतिम है, संयम की सिल छाती पर हो, संयम की सिल छाती पर हो, अधरों पर विप्लव गान लिखे। अंदर मंडराता रहे धुआं, बाहर चिनगारी तक न दिखे। जीवन जीवन का साथी हो, पीड़ा पीड़ित तक हो परिमित, तुम अपने सुख दुख की गाथा अपने तक ही रखो सीमित। श्रोताओं, अभी आप सुन रहे थे आधुनिक हिंदी काव्य धारा के कवि डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन की रचनाओं का कविता पाठ उन्हीं की स्वरों में। अब ये कार्यक्रम यहीं पर समाप्त करने की आज्ञा दीजिए। नमस्कार दीजिए। नमस्कार। ये वतन का वतन का